दोस्तों कैसे आप सभी, वापस सबका स्वागत है एक नए शॉर्ट वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करेंगे एस्कोरिल एलएस ड्रॉप के बारे में। यह दवा कब दी जाती है, किसे दी जाती है, इस बारे में आज बात करेंगे। दोस्तों मार्केट में एस्कोरिल एलएस के नाम से यह दवा आती है जो कि ग्लेनमार्क द्वारा मैन्युफैक्चर्ड है। यह दवा खांसी में, बच्चों में गीली खांसी में, जब भी उनको अस्थमा जैसी प्रॉब्लम यानी जब भी उनको हाँफ और खांसी दोनों होती है तब एस्कोरिल एलएस ड्रॉप उनको दी जाती है। अगर आपके बच्चों में किसी भी प्रकार की या फिर गीली खांसी से संबंधित कोई भी दिक्कत है तो यह दवा देने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। धन्यवाद।